नमस्ते दोस्तों, आज मैं बता रही हूँ खांसी का एक असरदार घरेलू नुस्खा मूसली, गुड़ और काली मिर्च की छोटी गोलियाँ, पूरी तरह घर की चीज़ों से और बिना किसी साइड इफ़ेक्ट के। सबसे पहले एक पैन में 1 चम्मच पानी डालेंगे और 4 चम्मच गुड़ का बुरादा और उसे धीमी आंच पर पकाएंगे। जब बुलबुले आने लगे तब आधी चम्मच काली मिर्च पाउडर उसमें डालेंगे और फिर उसको स्टर करेंगे। आप देख सकते हैं इसमें बुलबुले आ रहे हैं। अब इसमें हम आधी चम्मच काली मिर्च पाउडर डालेंगे और फिर से स्टर करेंगे। 2 चम्मच मूसली पाउडर और आधी चम्मच अब इसमें अदरक का पाउडर डालेंगे। गांठें ना बने इसलिए इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। अच्छे से मिलाइए जब तक मिश्रण गाढ़ा ना हो जाए। आप देख सकते हैं अब इसमें ये सारे इंग्रेडिएंट्स मैं डाल चुकी हूँ और इसको पका रही हूँ। आप धीरे धीरे देखेंगे कि ये जो मिश्रण है वो गाढ़ा होता जा रहा है और अच्छे से अब जब ये गाढ़ा हो जाएगा तब हम इसको आकार देंगे। आप देख रहे हैं धीरे धीरे ये गाढ़ा हो रहा है। अब आप गैस बंद करिए और थोड़ा ठंडा होने दें। देख सकते हैं अब ये गाढ़ा हो रहा है। लगातार इसको आप चलाते रहें। ये देखिए अब ये पूरी तरीके से गाढ़ा हो चुका है। अब मटर के दाने के बराबर छोटी छोटी गोलियां बना लीजिए तैयार है खांसी की असरदार गोलियां। दिन में 2 बार लें, सुबह और रात। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर करें।